हेलो गाइस, तो कैसे हैं सब? खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपको भी फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि जब भी आप अपने फेसबुक की किसी भी स्टोरी को या अपनी स्टोरी को ओपन करते हैं तो वहां पर साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आ जाती है। देखिए, मैंने स्टोरी ओपन की है लेकिन हमें साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। ये क्या प्रॉब्लम है, कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में जानने के। वीडियो को मुकम्मल देखें, फेसबुक से बाहर आ जाना है। इसके बाद दोस्तों अब आपने अपने मोबाइल की जो सेटिंग है ना उसमें चले जाना है। सेटिंग को कुछ इस तरीके से आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों अब आपने ऊपर को स्क्रॉल कर लेना है, नीचे की तरफ आपने मोर सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने ऐप मैनेजर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपने यहाँ पर सिंपल आपके मोबाइल में जितनी ऐप्स होंगी वो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से शो हो जाएंगी, ओपन होकर आ जाएंगी। अब आपने नीचे की तरफ यहाँ पर फेसबुक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना कुछ इस तरीके से। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने अपने मोबाइल काम करना है, स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इस तरीके से आपने क्लियर कैची कर देनी है फेसबुक की। उसके बाद दोस्तों आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर परमिशन वाले ऑप्शन में आ जाना है। इसमें आने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर ये देखें माइक्रोफोन वाला ऑप्शन आपने यहाँ पर चेक कर लेना है। इसको इस तरीके से ऑन यानी कि ऑफ करके इसको एक बार ऑन कर देना है इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों ये फिर भी आपकी प्रॉब्लम ठीक ना तो आपने अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों अब आपने सर्च कर लेना है फेसबुक। फेसबुक आपने कुछ इस तरीके से सर्च कर लेना है। जैसे मैं अभी आपके सामने यहाँ पर फेसबुक सर्च कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। ये देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर फेसबुक आ चुकी है। आपने इस तरीके से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ये देख सकते हैं आपके सामने अपडेट आ रही है, तो आपने अपने फेसबुक का अपडेट लाजमी से कर लेना है, ठीक है। ये इसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। आपने बैक जाना है, ये अपडेट हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों अब आपने अपने फेसबुक को ओपन कर लेना कुछ इस तरीके से, यानी कि आपने मोबाइल का जो साउंड है ना उसको भी आपने यानी कि बाहर यानी कि चेक कर लेना है। ये देखिए मैं अभी आपके सामने यहाँ पर स्टोरी चेक करके दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं ये स्टोरी जो मैं यहाँ पर कोई भी इस तरीके से जिस पे साउंड लगा हुआ वो ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, ये स्टोरी मैं आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये वाली ओपन करके दिखा देता हूँ। अभी हमें पता चल जाएगा साउंड वाली प्रॉब्लम ठीक हुई है या नहीं है। आपने साउंड को भी अपने मोबाइल के चेक कर लेना, ये देख सकते हैं फिक्स हो जाएगी कुछ इस तरीके से। फेसबुक स्टोरी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो ओके गाइस, वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।